अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अस्सलामुअलैकुम। ऑफ़र्स की दुनिया में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। क्या आपको पता है कि मैं आज आपको कौन सी ज़बरदस्त सी ऑफ़र देने जा रही हूँ? गेस कीजिए। ये हर घर की ज़रूरत है, हर घर को चलाने वाली ये चीज़ है जिसके बगैर हर घर अधूरा रहता है और बहुत ही ज़बरदस्त सी चीज़ है। अरे मैं बता देती हूँ, बिल्कुल आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है। आज की जो ऑफ़र मज़ेदार से मैं आपको देने जा रही हूँ, ये ऑफ़र वॉशिंग मशीन की है। जी हाँ दोस्तों, आपने सही नोट किया है, वॉशिंग मशीन की ज़बरदस्त सी ऑफ़र है, क्योंकि ये महदूद मुद्दत के लिए नहीं है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। बस कुछ दिनों के लिए रह गई है, तो मैंने सोचा कि आपको ज़रूर बताया जाए। बहुत ही ज़बरदस्त वॉशिंग मशीन आ गई है। आप पाकिस्तान में ऐसी आम कोई वॉशिंग मशीन नहीं है, बहुत ही ज़बरदस्त और आला क्वालिटी की वॉशिंग मशीन, ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है जो कि आप पाकिस्तान में छा गई है और हर कोई इसे ख़रीदने में मसरूफ़ है। जी हाँ दोस्तों, हर कोई इसे ख़रीदने में मसरूफ़ है। तो आप भी अपने घर बैठ के क्या करें, जल्दी से बस पैसे उठाइए और इसे जल्दी से लेके आइए, क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त ये मशीन है। वॉशिंग मशीन हर घर की ज़रूरत अब आपको बहुत ही कम कीमत में। तो दोस्तों छोड़ दीजिए हाथों से कपड़े धोना, ज़िद्दी दाग बिल्कुल हाथों से नहीं निकलते। ये जो मशीन है बिल्कुल आपके कपड़े ऐसे धोएगी कि जैसे अभी अभी आप मार्केट से लेकर आई हैं, बिल्कुल नए नवेले। ना ही ये ख़राब होगा आपका इस मशीन में कपड़ा, ना ही बिल्कुल बहुत ही ज़बरदस्त सी है। मैं आपको इसकी खूबियाँ क्या क्या बताऊँ, बिल्कुल समझ नहीं आती। तो आपने इसे ज़रूर ख़रीदना है। बहुत ही मुनासिब रेट है इसकी कीमत में और आप अपने कपड़े धोएँ और बिल्कुल सुखाएँ। बहुत ही ज़बरदस्त है क्योंकि डबल मशीन है। आप इसे कपड़े धो भी सकते हैं और सुखा भी सकते हैं। जैसे कि सर्दियों का सीज़न होता है जो कि कपड़े सूखने का नाम नहीं लेते, अब आप इसमें सुखा सकते हैं, धो सकते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त सी मशीन है जो कि आपको मिल रही है। मैं आपको बता देती हूँ जो कि आपको मिल रही है सिर्फ और सिर्फ 5,000 रुपये में। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 5,000 में ये मशीन है जो कि इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर और कराची की ब्रांचेस में, हमारी ब्रांचेस में मिल रही है। तो प्लीज़ आपने ज़रूर कॉन्टैक्ट कीजिए और इस ऑफ़र से आपने फ़ायदा उठाना है। उसके लिए आपने क्या करना है, वॉशिंग मशीन कॉमर्स लेना है जो कि हमारा नंबर बज़रिए कॉमर्स में आपको दिया जा चुका है। उसमें आपने कॉल करनी है या कि आपने कॉमर्स करना है। तो इंशाल्लाह ताला हमारी वॉशिंग मशीन बिल्कुल होम डिलीवरी फ्री के साथ आपके पास पहुंच जाएंगी, या आप खुद ले जा सकते हैं, वो आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो इस ऑफ़र से बिल्कुल आपने इस ऑफ़र को इग्नोर नहीं करना है, क्योंकि ऐसी ऑफ़र आपको बार बार नहीं मिलने वाली। हाथों से कपड़े धोना बहुत ही मुश्किल काम होता है। आम मशीन जो है वो दाग धब्बे नहीं दूर करती है, लेकिन ये जो मशीन है ना आपका कपड़ा ख़राब करेगी, बल्कि आपका बहुत ही ज़बरदस्त जो है नए नवेले बिल्कुल जैसे कपड़े आप मार्केट से लेकर आते हैं वैसे के वैसे आपको सही और साबुत जो है वो धोकर दिखाएगी। तो इस ऑफ़र से ज़रूर फ़ायदा उठाइए। ऐसे ही बहुत सारी ऑफ़र्स मैं आपके लिए लाती रहूँगी। ये डबल मशीन है जो कि आप कपड़े धो भी सकते हैं, सुखा भी सकते हैं। तो ऐसी मशीन आपको दोबारा कहीं से नहीं मिलने वाली। आज की ऑफ़र ये थी ज़बरदस्त जो कि वॉशिंग मशीन की थी। इंशाल्लाह ताला आगे ही बहुत सारी ऑफ़र्स मैं आपके लिए लाती रहूँगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।